बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बात्या प्रभाव राज्य में 9 जिला को कालबैशाखी वर्षा संभावना पानीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखु ता पूर्व यह वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपणकर सांग साथी मान वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था। तेज राज्य में कालबैशाखी वर्षा संभावना गतकाली मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी गजपति मयूरभंज केन्दुझर और सुंदरगढ़ आदि जिलार किछि अंचल में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा होइछि। तेबे गत 24 घंटे दक्षिण उपकूल और उत्तर उपकूल ओडिशार किछि स्थान में दिनर तापमात्रा ह्रास देखा देइछि। उपकूल ओडिशार सर्वोच्च तापमात्रा स्वाभाविक कम रही। तेबे आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम और नवरंगपुर आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा को संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी कर जाइछि। तेबे भुवनेश्वर और यार आखपाख अंचल में पाग आंशिक मेघुआ रहिबो। दिनर सर्वोच्च तापमात्रा 36 डिग्री और रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 25 डिग्री भितर रहिबो। सेपटे बात्या नहीं संभावना बंगोपसागर दाना बांधुछि लघुचाप 24 घंटे स्पष्ट हेबो चित्र। एपटे 5 सहर दिनर तापमात्रा 40 डिग्री ऊपर रेकर्ड होइछि। सर्वाधिक तापमात्रा बलांगीर ठारे 41.5 डिग्री रेकर्ड होइता बेले टिटलागढ़ और बौद्ध जिले में 41 डिग्री लेखाएं रहिथिला। सेहि भली झारसुगुड़ारे 40.3 डिग्री और भवानीपाटना रे 40 डिग्री रहिथिला। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्यर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन संभावना नहीं। आभ्यंतरीण और पश्चिम ओडिशार दिनर तापमात्रा स्वाभाविक 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत अधिक रहिबो बोली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुहाଯାଇଛି। तेबे एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बात्या भितरे माड़ी आसुछि कालबैशाखी 9 जिला को सतर्क सूचना जारी। तेबे आगु को पानीपाग को नहीं लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट पाई आमर चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नवा वीडियो रे से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।